हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरा चैनल मेडी पिल्स में स्वागत है। आज मैं आपको कफ क्यू टैबलेट के बारे में बता रही हूँ। इस टैबलेट को खांसी, कोल्ड, थ्रोट में इचिंग, फीवर, सिर दर्द, नाक में बीड यानी नाजल कंजक्शन, एलर्जी कम करने के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों, कफ क्यू टैबलेट पे क्या क्या इंग्रेडिएंट है, कैसे काम करता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, सभी बताती हूँ। वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कफ क्यू टैबलेट को इंटास फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करता है। इस टैबलेट का दाम है 10 टैबलेट्स के लिए 31 रुपीज़। इसका इंग्रेडिएंट है ब्रोमोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुपापेंसिन, पीनाल्प्राइन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोपिनेरामाइन और पैरासीटामोल। ब्रोमोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड ये एक्सपेक्टोरेंट है, यानी कफ निकलने वाली औषधि है। ये चेस्ट में बलगम यानी म्यूकोस को लूज करके कफ को ठीक करता है। गुपापेंसिन ये भी एक एक्सपेक्टोरेंट है, बीड को कम करके खांसी को ठीक करता है। पीनाल्प्राइन ये एलर्जी, कॉमन कोल्ड, फ्लू, स्टफी नोज यानी बड़ा नाक को ठीक करता है। क्लोरोपिनेरामाइन ये एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है। छींक आना, खुजली, आंख में पानी आना, बहती नाक को रोकता है। पैरासीटामोल ये पेन और फीवर को कम करता है। इस टैबलेट को डॉक्टर के सलाह लेकर दिन में 2 और 3 बार खाने के बाद यूज़ कर सकते हैं। इस टैबलेट लेने से कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकता है फ्रेंड्स, जैसे स्किन रेड होना, ड्राउजीनेस, फीलिंग नर्वस आदि। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छी लगे है तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना और अधिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।